ખેડા શંકરાચાર્ય નગર ખાતે શંકરાચાર્યજીના હસ્તે માતાજીનો પ્રથમ પાટોત્સવ સુંદરી અને ભદ્રકાળી માતાજીનું પૂજન વિધાલયનું પણ ઉદઘાટન કરવામાં આવ્યું ખેડાંડિયાદ હાઇવે પર રધવાણજ પાસે આવેલા શંકરાચાર્ય નગર ખાતે પરમપૂજ્ય જતગુરૂ શંકરાચાર્યજી સ્વામી સદાનંદ સરસ્વતીજી મહારાજના સાનિધ્યમાં ભગવતી રાજરાજેશ્વરી શ્રી સુંદરી માતાજી અને ભદ્રકાળી માતાજીના પ્રથમ પાટોત્સવનો પ્રારંભ થયો આ પ્રસંગે નવનિર્મિત શંકરાચાર્ય ઉત્તર બુનિયાદી વિદ્યાલયનું ઉદ્ઘાટન કરવામાં આવ્યું આ વિદ્યાલયનો અંત્રોલી ગામના વિદ્યાર્થીઓને લાભ મળશે જગતગુરુ શંકરાચાર્યજીના સાનિધ્યમાં માતાજીનું શાસ્ત્રોક્ત વિધિથી પૂજન અર્ચન કરવામાં આવ્યું આ પ્રથમ પાટોત્સવ ધાર્મિક વાતાવરણમાં સંપન્ન થયો જેમાં મોટી સંખ્યામાં શ્રદ્ધાળુઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા

दो हजार पाँच सौ अढ़ाई हजार पहला जब हमारे देश में विधर्मियों ने आक्रमण किया बौद्धिक आक्रमण किया उन्होंने कहा वेदा अप्रमाणम वेद प्रमाण नहीं है तब भगवत बाबा पादाग्री शंकराचार्य शंकराचार्य जी का अवतार हुआ और उन्होंने कहा वेद ही प्रमाण है तो सनातन धर्म की रक्षा के लिए ही उनका अवतार हुआ और अपनी बत्तीस वर्ष की आयु में उन्होंने पुनः हिंदू धर्म सनातन धर्म की स्थापना की चार मठों की स्थापना की उत्तर पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण में जो आप लोग जानते हैं है आपको आ, आपका क्या मानना है हमारे तमाम वक्तव्य निकले हुए हैं वो आपके पास हैं जो हुआ है हम उसकी घोर निंदा करते हैं राजा का कर्तव्य है प्रजा की रक्षा करना प्रजा क्या चाहती है ये भारत देश है हिंदुस्थान है यहाँ धर्म ही प्रधान है हम सब हिंदू धर्मावलंबी हैं, सनातन धर्मावलंबी हैं, धर्म का पालन करने वाले लोग हैं हमारे धर्म में गंगा स्नान है नर्मदा स्नान है तुलसी की पूजन है बट वृक्ष की पूजन है मूर्ति की पूजन है देवतांग की पूजन है कोई कैसे रोक सकता है स्नान करने के लिए ज्योतिषपीठाधीश्वर तो जगत गुरु शंकराचार्य जी जा रहे थे उनके साथ सौ दो सौ लोग उनके भक्त थे बटुक ब्रह्मचारी भी थे विद्यार्थी भी थे तो हिंदू धर्म की पहचान क्या है शिखा और सूत्र ही पहचान है छोटे छोटे विद्यार्थियों की शिखा पकड़ करके चोटी पकड़ पकड़ करके घसीटा जो काम विधर्मियों ने नहीं किया वो वहाँ के प्रशासन यानी पुलिस प्रशासन ने किया जो बिल्कुल अनुचित था उसे उचित नहीं ठहराया जा सकता प्रशासन को क्षमा मांगना चाहिए और शंकराचार्य जी को ले जा करके त्रिवेणी में सम्मान पूर्वक स्नान कराना चाहिए ठीक है